इनको सियासत से लगाव था, इसी की वजह से इनके नाम भी जो बैलों के, एक का नाम नवाज शरीफ, दूसरे का नाम इमरान खान रखा है। तो कीमतें भी जो नुमाया जो कीमतें हैं ये रखी गई हैं ताकि लोग इनको खरीद सकें। और यहाँ पे जो सगिया मवेशी मंडी है, यहाँ पे मेडिकल कैंप भी लगाया गया है। उसके साथ साथ वैक्सीनेशन की सहूलत भी मौजूद है ताकि जो व्यापारी है इनकी वैक्सीनेशन की जाए, इनको कोरोना से बचाया जा सके। लेकिन इसके साथ साथ जानवरों की जो है इलाज मुआवजे के लिए भी यहाँ पे मेडिकल कैंप कायम किया गया है ताकि कोई किसी को जो बीमार जानवर वो ना दे और किसी की जो सुन्नत इब्राहिमी की जो अदायगी वो ख़राब हो सके।